मिस ज्योति प्लीज पिक अप द कॉल। ज्योति जी आप कहाँ पर हैं? आपका फ़ोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है। कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए ज्योति जी। ज्योति जी आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है। कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए ज्योति जी। ज्योति जी योर फ़ोन इज़ रिंगिंग, प्लीज पिक अप द कॉल।